दोस्तों ये मेरा एंटर है ब्लैक पैंथर एडिशन, इसका मैं आज आगे का ब्रेक चेंज करने वाला हूँ। सब देख पा रहे हैं इसका आगे का ब्रेक जो है ये पूरा घिस चुका है, चेंज करने आया है आज। तो अभी सर्विस सेंटर में ब्रेक लेके आया हूँ तो दिखाता हूँ। 330 आपको कॉस्ट पड़ा है इसका। यही है दोस्तों आगे का ब्रेक शू, जैसे आप देख पा रहे हैं। इसका अभी हम अप्लाई करने वाले हैं। देखिए दोस्तों क्या आता है। आइए दोस्तों अभी देखते हैं इसे खुलता है। सबसे पहले दोस्तों दो नाट खोलना है आपको। तो ये डिस्क ब्रेक तो अभी ब्रेक तो उधर चेंज करेगा। सिर्फ सब देख पा रहे हमने ब्रेक वाला चेंज नहीं किया था, इससे पूरा खा गया है डिस्क। हल्की से लॉक खोल रहा है। अभी आपको दिखाएंगे अभी वो ब्रेक शू का हालत क्या हो गया। ब्रेक शू पूरा ख़त्म ही हो गया लगभग। प्लेस लेगा वो ये भी लगा ना, मोबाइल करने लगा ना। ये दोस्तों देखिए ब्रेक शू पूरा ख़त्म ही हो गया ब्रेक शू, इसे आप देख पा रहे। और अभी इसी वजह से मेटल है, अभी से मेटल है, इसके वजह से देखिए पूरा खा गया है। देखिए दोस्तों नया वाला का मोटाई देखिए, वो गाड़ी बेकार पूरा खा गया है। पुराना वाला देखिए कुछ है ही नहीं, इसे पूरा खा गया है। मेरा गाड़ी लगभग 27,000 किलोमीटर चल गया, इसके वजह से ब्रेक शू भी आगे का ख़त्म हो गया। आप लोग भी चेंज कर लीजिएगा 27 तक आने का अंदर ही। दोस्तों आप लोगों को बताया कि एंड्रो में आपको जो काम करता है तो आपका हाइड्रोलिक काम करता है, तो सब कुछ भी गोल्डन इसमें भी फंड 5,000 लीटर हो जाता है, तो आपको पूरा चेंज करना पड़ेगा। तो शू लगा दिया है, अभी इसको देख रहे हैं एडजस्ट कर रहा है अभी घुसाने के लिए। मेहनत किया जा रहा है डिस्क में घुसाने के लिए।
फाइनली दोस्तों ब्रेक शू लगा दिया है, इसमें भी अटैच कर दिया है अभी, जैसे आप देख पा रहे हैं। तो यही था दोस्तों आज का वीडियो। ये रहा मेरा एंट्रोक, ब्लैक पेंथर है एडिशन। ये तो लूज अभी तेल नहीं था क्या? ठीक है, हाँ तो हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।